हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज के वीडियो में हम जानेंगे मिसफायर का हिंदी और इंग्लिश मीनिंग या अर्थ क्या होता है। मिसफायर का हिंदी अर्थ होता है इंजन चालू ना होना, ना दगना, आग ना पकड़ना, निशान चूकना या विफल। इंजन चालू ना होना, ना दगना, आग ना पकड़ना, निशान चूकना या विफल। वहीं इसका इंग्लिश मीनिंग होता है टू फेल टू हैव द intended result or effect. To fail to have the intended result or effect. एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसे। फॉर एग्जाम्पल, आई वॉज वरीड दैट द प्लान माइट मिस फायर। यहाँ मिस फायर का अर्थ इंजन चालू ना होना, ना दगना, आग ना पकड़ना, निशान चूकना या विफल होता है। उदाहरण, मैं चिंतित था कि योजना विफल हो सकती है। और इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।